नमस्ते। आज हम रिव्यू करेंगे कासा मिर्च हर्बल कफ सिरप का, जिसको बैद्यनाथ बनता है और इसका MRP 180 रुपये है। ये हर्बल कफ सिरप है। ये पुरानी से पुरानी खांसी और दमे की शिकायत को दूर करने के लिए इसका यूज लेते हैं। इसके अंदर छोटी कटेरी, अड़ूसा, तुलसी, मुलट्ठी है। जिनको एलोपैथी मेडिसिन से एलर्जी हो, ये बैद्यनाथ का कासा अमृत ट्राई कर सकते हैं। एक अच्छा सिरप है। इसको गुनगुने पानी के साथ खाना खाने के बाद 2 टेबल स्पून लिया जाता है। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू वेरी मच।